आरके गॉड फार्म में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं बच्चा। अभी हम लोग ये देखिए बच्चा का क्वालिटी चेक कीजिए ओरिजिनल बीटल में, ठीक है। और बच्चा जो भी है सब आपको फुल वेदर सेट मिल जाएगा, ठीक है। सब 5 महीना 6 महीने का बच्चा है। आइए फीमेल देखिए, ये पंजाबी फ़ीमेल है, ठीक है। और ये इसमें देखिए ब्लड लाइन नागरा का भी फ़ीमेल है, नागरा ब्लड लाइन का फ़ीमेल है, ठीक है। इसमें देखिए खस्सी भी देख लीजिए, ठीक है। खस्सी भी जो है सब बकरीद के लिए तैयार हो चुका है। जिस किसी भाई को दरकार है, ठीक है, वो कांटेक्ट कर सकते हैं, दिया हुआ नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। जिस किसी भाई को भी चाहिए होगा ऑल वेदर सेट, फुल वैक्सीनेशन सब कुछ के साथ।